हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग एयर फ्रायर में ग्रिल्ड चिकन बनाने जा रहे हैं जो कि न्यू ईयर स्पेशल है। सबसे पहले आपको सरकटा चिकन लेना है, देन फिर जिंजर गार्लिक पेस्ट लें, उसमें फिर हल्दी पाउडर, रेड चिली, देन लेमन, देन फिर पेरी पेरी मसाला भी हमने लिया है, कोरिएंडर पाउडर भी थोड़ा बहुत डाला। देन वो डालने के बाद हमने मसाले को थोड़ा मस्टर्ड ऑयल डाल के ग्रीसी करके देन फिर चिकन के ऊपर अच्छे से मसालों का लेप लगाना है अंदर बाहर सारा। एक बार चिकन को अच्छे से हमने मसाज कर दिया मसालों से, देन फिर उसको एयर फ्रायर में डाला 40 मिनट के लिए 165 डिग्री पे। देन फिर वापस पलट के हमने उसको डाला था 12 मिनट के लिए 165 डिग्री पे। बहुत सारा सलाद फिर सर्व कर दो।